अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम डॉक्टर उमर सैयद है और आप सभी का आपके इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में स्नोरिंग के बारे में। जो खर्राटे लेने की समस्या होती है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। स्नोरिंग होने के क्या क्या कारण होते हैं और उसका जो अवेलेबल ट्रीटमेंट होम्योपैथी में क्या है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और जो भी नए व्यूअर पहली बार मेरे इस चैनल को देख रहे हैं उन सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाजू में जो है बेल आइकन लगा हुआ है उसे भी दबा दीजिए ताकि जो है आपको मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, जो स्नोरिंग की समस्या होती है ये किसे भी हो सकती है। ये महिलाओं को भी हो सकती है, पुरुषों को भी हो सकती है और इसमें कोई एज बार नहीं होता, यानी कि कोई एज नहीं होती है कि स्नोरिंग इसी एज में होती है। ये किसी भी एज के ग्रुप के पर्सन को जो है अफेक्ट कर सकती है। सबसे ज्यादा स्नोरिंग की समस्या से जो परेशान होते हैं वो पुरुष होते हैं। वो लोग ज्यादा अफेक्ट होते हैं जो ओबीज होते हैं, उनका बॉडी का वेट काफी ज्यादा होता है, तो वो भी जो है स्नोरिंग की समस्या से काफी ज्यादा परेशान होते हैं। तो दोस्तों, जो स्नोरिंग होती है, जो अलग तरह से जो आवाजें आती हैं सोते वक्त, स्पेशली ये होती क्यों है उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, जब भी हम जो है सांस लेते हैं, सांस लेने का जो मुख्य जरिया होता है वो होता है हमारा मुंह और हमारी नाक। जब भी हम सांस लेते हैं हमारे नाक के द्वारा या फिर मुंह से, जब भी हम सांस लेते हैं तो ये हमारे मुंह से होते हुए ये हमारे गले में और फिर वहां से हमारे विंड पाइप, जो हमारा ट्रेकिया जिसे हम कहते हैं, वहां पर जाता है और फिर वहां से नीचे के रास्ते में होते हुए हमारे फेफड़ों में जाके हवा को प्रोवाइड करता है। तो ये एक नॉर्मल रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म होता है। इन स्नोरिंग के पेशेंट में होता क्या है कि ये जो फ्लो होता है ये ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, यानी कि जब भी पेशेंट मुंह से और नाक से सांस लेता है तो वो जो है गले से आके वहां पर अटक जाती है और वहां पे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से, किसी प्रकार की रुकावट की वजह से जो है हवा नीचे की साइड में नहीं जा पाती या रास्ता जो है काफी ज्यादा नैरो हो जाता है और उसी की वजह से जो है एक आवाज जो डेवलप होती है उसे ही जो है स्नोरिंग कहते हैं। स्नोरिंग होने के काफी सारे कारण हो सकते हैं। इसमें सबसे पहला मुख्य कारण है अगर पेशेंट को किसी प्रकार का साइनस का इन्फेक्शन है, यानी कि पेशेंट जो है किसी प्रकार की एलर्जी का शिकार है, या फिर जो है पेशेंट को नेजल पॉलिप है, या फिर उसे जो है डेविएटेड नेजल सेप्टम, यानी कि जो है उसकी नाक की जो हड्डी है वो बढ़ चुकी है। इन कारणों की वजह से जो है पेशेंट को स्नोरिंग की समस्या से जूझना पड़ सकता है। और दोस्तों, इसमें जो दूसरा मुख्य कारण है वो है हमारी जो मांसपेशियां होती है टंग की और हमारे थ्रोट की, उसका कमजोर हो जाने की वजह से। तो ये जब हमारी जो टंग की जो मांसपेशियां होती है जब ये कमजोर हो जाती है और जब भी पेशेंट जो है सोता है तो मांसपेशी कमजोर हो जाने की वजह से वो काफी ज्यादा रिलैक्स हो जाती है टंग। उसी की वजह जो है टंग जो होती है पीछे की साइड में कोलैप्स हो जाती है और जो पैसेज होता है हवा का पास होने का लंग की साइड में, तो वो ऑब्स्ट्रक्ट होता है, वो रुक जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को स्नोरिंग की समस्या होती है। ज्यादा देखा जाता है उन मरीजों में जो काफी ज्यादा डीप स्लीप में चले जाते हैं या फिर जो है अल्कोहल का काफी ज्यादा अब्यूज करते हैं, ड्रग्स वगैरह लेते हैं, या फिर जो है पेशेंट स्लीपिंग पिल्स वगैरह ले रहा है, नींद की कोई गोलियां ले रहा है, तो उन कंडीशन में जो है ऐसी समस्या देखी जाती है। दोस्तों, इसमें जो तीसरा कारण है वो है अगर किसी पेशेंट का थ्रोट काफी ज्यादा बल्की है, काफी ज्यादा सूजा हुआ है, तो ये ज्यादा देखा जाता है ओबेसिटी के केसेस में। फैट के टिश्यू काफी ज्यादा जो है हमारे नेक के एरिया में जमा हो जाता है, जिसकी वजह से जो है पेशेंट की जो थ्रोट की मसल है वो वीक हो सकती है और उसी की वजह से पेशेंट को स्नोरिंग की समस्या देखी जाती है। और ये उन केसेस में भी देखा जाता है जहां पर पेशेंट को टॉन्सिल की समस्या है और टॉन्सिल जो है सूजे हुए हैं और उसके साथ में एडेनॉइड होता है, उसकी समस्या है। ये ज्यादातर जो है बच्चों में देखा जाता है। अगर किसी बच्चे को टॉन्सिल के तकलीफ के साथ में जो है पेशेंट को एडेनॉइड की तकलीफ है तो वो बच्चे जो है स्नोरिंग की समस्या से जूझ सकते हैं। ये थे कुछ कारण जो कि स्नोरिंग के पेशेंट में देखे जाते हैं। अब हम आ जाते हैं इसके ट्रीटमेंट पार्ट के ऊपर। तो दोस्तों, इसमें जो है मुख्यतः जो है मैं 3 से 4 दवा यूज करता हूँ। ये काफी इफेक्टिव होती है स्नोरिंग के पेशेंट में। इसमें सबसे पहली दवा है वो है ओपियम। ओपियम को आप जो है 30 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं, 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम को। और ये उन केसेस में काफी ज्यादा इफेक्टिव होती है जहां पर पेशेंट काफी ज्यादा डीप स्लीप में चले जाता है और उसके बाद में पेशेंट को स्नोरिंग की समस्या होने लगती है। इस प्रकार के पेशेंट को जो है कॉन्स्टिपेशन की शिकायत काफी ज्यादा होती है, तो ओपियम जो है एक वेल इंडिकेटेड रेमेडी है।
स्नोरिंग के पेशेंट्स में। दोस्तों इसमें जो दूसरी दवा है वो है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा एक अफेक्टिव मेडिसिन है उन केसेस में जहां पर पेशेंट को साइनस की समस्या है, यानी कि पेशेंट को अगर डीएनएस की समस्या है या रिकरेंट जो है पेशेंट को साइनोसाइटिस हो जाता है, तो उन केसेस में ड्रोसेरा एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ड्रोसेरा को आप यूज कर सकते हैं 30 पोटेंसी में, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर में और 2 बूंद शाम में, और ये मेडिसिन को आप जो है 2 से 3 महीने तक के लिए यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसमें जो तीसरी और चौथी दवा है वो है काली सल्फ और ढलका मारा। काली सल्फ को जो है आप 3x पोटेंसी में यूज कर सकते हैं, 2 गोली सुबह 2 गोली शाम को, और ढलका मारा को आप जो है 30 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं, 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम को, तकरीबन जो है 2 से 3 महीने के लिए। और ये उन केसेस में यूज करें जहां पर पेशेंट को जो है रिकरेंट जो है कोराइजा होता है, यानी कि जो है सर्दी बार बार होती है, तो उन केसेस में जो है ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और उन केसेस में जो है अगर पेशेंट को स्नोरिंग की समस्या हो रही है तो ड्रोसेरा और काली सल्फ एक वेल अफेक्टेड रेमेडी है, और इसे जो है आपको 2 से 3 महीने तक के लिए यूज करना होता है। तो दोस्तों ये था मेरा छोटा सा वीडियो स्नोरिंग के ऊपर। आप बताइए आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, और मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसके बाजू में जो है बेल आइकन लगा हुआ है उसे भी दबा दीजिए, ताकि आपको जो है मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। और दोस्तों मैं जो हूँ लाइव क्लिनिक में आता हूँ हर सोमवार से लेकर गुरुवार के बीच 2 बजे से लेकर 2:30 बजे के बीच में, तो आप जो है मुझे वहां पर भी जुड़ सकते हैं और आपके सवाल मुझे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए। फिर मिलूंगा मैं आपसे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद, जय भारत।